अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे पास है किया सेराटो। उसमें प्रॉब्लम आ रही है, ये साउंड आप सुन सकते हैं। तो अभी हमने इसको भी चेंज कर लिया, दूसरा लगा कर देख लिया, सेम शॉर्ट था। तो अभी हम इसकी जो ये मोटर है इसको खोलेंगे, इसका स्टीयरिंग उतारेंगे, पूरा स्टीयरिंग उतारने के बाद इसकी मोटर को खोलेंगे। इधर 3-4 बोल्ट होंगे, इसको कवर को निकालने के बाद इधर 3-4 बोल्ट होंगे, उसको खोलना है। उसको खोलने के बाद इसको नीचे उतारेंगे। नीचे उतारने के बाद इसके हमें देखनी है, ये जो मोटर है ना, इसको देखना है हमें। इसमें वॉशिंग होता है, वो ख़राब होने की वजह से आवाज़ आने लगती है। अभी हम इसको खोलेंगे और आपसे भी शेयर करेंगे। देख सकते हैं आप, इधर से हमने ये 2 फेस भी निकाले हैं और ये 3 बोल्ट खोले हैं। एक ये 2 है, एक और ये 2 और ये 3, ये 3 बोल्ट हमने खोले हैं। और ये है 30 नंबर एलंकी के, एलंकी हमारी ये हैगी। अभी हम इसको निकालेंगे। ये देख सकते हैं आप, डेनवा हमारा निकल गया है। ये देख सकते हैं आप, पूरा ख़राब है, टूटा हुआ है। यही आवाज़ है जो इसमें आ रही है। ये देख सकते हैं आप, पूरा डैमेज हो चुका है। ये देख सकते हैं, ये तो ख़राबी है। तो अभी इसका नया वॉशिंग मैं आपको दिखाता हूँ कैसा है। ये पूरा घिस चुका है, ख़राब हो गया है। नया वॉशिंग हमारा ये है। ये देख सकते हैं आप, इस तरह का होता है। अभी इसमें कितना फ़र्क है ये आप देख सकते हैं। ये पुराना है, ये नया है। अभी हम ये वाला लगाएंगे। आप वीडियो में बने रहें। जैसे जैसे हम लगाएंगे फिर इसकी हम आपको आवाज़ जो है आ रही है नहीं आ रही वो सुनाएंगे बाद में। इधर सफाई करके अब हम इसको मोटर को इधर लगाएंगे। ये हमने एक निशान लगा रखा था इधर, ये तो ये इधर की साइड में ही एक ही बार में फिक्स आ जाएगा, बार बार घुमाना नहीं पड़ेगा, इसलिए निशान लगा रखा था। देख सकते हैं आप, ये आ चुका है। अभी हम इसके ये पेंच लगाएंगे तीनों। एक तरफ आप इधर निशान लगा के रख लेंगे तो एक बार में ही लग जाएगा। ये ऐसा नहीं होएगा कि इधर से घुमाओ इधर से लगाओ। अभी पेंचों की हम फिटिंग करेंगे, पूरा लग गया है, फिर आपसे भी दिखाते हैं। तो देख सकते हैं आप, मोटर हमारा लग चुका है। और फिर हमको 2 बोल्ट इधर लगाने हैं। ये 12 नंबर के हैं, एक ये और एक ये, और एक 14 नंबर का। ये इस तरह से आएगा सीधा। इसको लगाकर फिर हम इधर मोटर के फेस वगैरह बाद में ही लगाएंगे। इधर भी है और ये पूरा फेस इसका भी हमने निकाल रखा था। अभी हम इसको पूरा फिटिंग करेंगे, फिर उसको बाद आपको चला कर दिखाएंगे। अब हमने पूरी फिटिंग कर ली है। ये दोनों बोल्ट हमारे इधर के भी लग गए और एक बोल्ट जो है ये इधर का यह भी लग गया। तो ये देख सकते हैं आप, अभी हम इसको घुमा रहे हैं, कोई भी साउंड नहीं है। पहले कितनी थी इधर साउंड, अभी कोई साउंड नहीं है। स्टार्ट करके दिखाते हैं। देख सकते हैं आप, स्टार्ट कर लिया है हमने, कार स्टार्ट कर ली है। और ये देख सकते हैं कोई भी साउंड नहीं है, बिल्कुल फ्री है। की पूरी फिटिंग हो चुकी है। स्टार्ट करते हैं कार को। देख सकते हैं कहीं पर भी कोई भी आवाज़ नहीं है, साइलेंट है। पहले की आवाज़ चेक कर सकते हैं, साउंड आप सुन सकते हैं। और अभी की भी आवाज़ चेक कर सकते हैं आप, बिल्कुल साइलेंट है।
वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉच।